आज बात करते हैं एक ऐसे कॉन्सेप्ट की जो आपकी लीगल अवेयरनेस को एक नया सेंस दे। क्या आप जानते हैं कि एक लीगल नोटिस जो आप भिजवाते हैं, फर्स्ट शॉट, फायर द फर्स्ट सैल्वो, यानी बी द फर्स्ट टू अटैक ऑल ऑफ अ सडन। मेनी पीपल डू इट, बट लीगल नोटिस सिर्फ एक दो पेज का डॉक्यूमेंट, लीगल डॉक्यूमेंट नहीं, वो एक मेजर्ड स्ट्रैटेजी का हिस्सा होना चाहिए। सिर्फ डराने के लिए नहीं, बट एक वेल डिजाइन और क्राफ्टेड प्लान का हिस्सा, जो अगले को यानी डिफेंडेंट को ऐसी सिचुएशन में ला खड़ा करे जहां ना तो वो इग्नोर कर पाए, ना तो उसे इग्नोर करने का फ्रीडम हो, और ना ही आसानी से रिप्लाई करने का मौका। यस, यह बिल्कुल गेम ऑफ क्रिकेट की तरह है, उस ट्रिकी बॉल की तरह जहां बॉल को लाइन, लेंथ और स्पिन के साथ ऐसे पिच किए जाते हैं कि बैट्समैन कंफ्यूज हो जाए कि इस बॉल को छोड़े या इस बॉल को मारे। लीगल कम्युनिकेशन इसी इसी तरह के होते हैं, जहां लीगल माइंड्स इसी आर्ट में माहिर होते हैं। अब आते हैं हाउ द केस इज सेटअप। सपोज एक क्लाइंट काफी स्ट्रेस्ड है, फ्रस्ट्रेटेड है। एज्यूम कि वो अपने सप्लायर के साथ किसी डिस्प्यूट में फंसा हुआ है, और उसका सप्लायर have started creating fake stories. Client will do what? First thing in mind, send him a legal notice. He will go to the lawyer and ask कि उसको एक strong legal notice भेजना है और उसको सबक सिखाना है. We need to teach him a lesson. And many of the legal practitioners वो सेंसिटाइज हो जाते हैं, एंड बिकॉज ऑफ डिफरेंट टेम्परामेंट्स वो ऐसी भूल कर जाते हैं। दे स्टार्ट ड्राफ्टिंग और एग्रेसिव नोटिस भेज भी दिए जाते हैं, जो ओपोनेंट या डिफेंडेंट को और ज्यादा स्कोप दे देता है अपने केस को मैनिपुलेट करने। लेकिन वही एक स्किल्ड एडवोकेट, ही विल शो पेशेंस। नोटिस भेजना बस एक एक्शन नहीं है, ये एक टूल है जो डिफेंडेंट को कॉर्नर करने के लिए डिजाइन की जाती है। एक बॉल या एक गोली, ये आपके हाथ में है टू क्रिएट अ साइकोलॉजिकल एडवांटेज। यहीं से शुरू होती है ग्राउंड वर्क की तैयारी, प्री एनालिसिस एंड स्ट्रेटजी सेटअप। एक स्किल्ड एडवोकेट क्या करते हैं? हर डॉक्यूमेंट, मेल, मैसेजेस की एनालिसिस। ये टाइम टेकिंग प्रोसेस है, लेकिन इसी से लूप होल्स और कंट्रोवर्सीज फिल्टर किए जाते हैं, जो कि इनकंसिस्टेंसीज और डिफेंडेंट की पास्ट कम्युनिकेशन में छुपी होती है। उसी को एक्सप्लॉइट करके एक पावरफुल नैरेटिव बनाई जाती है या बनाई जा सकती है। नोटिस फ्रेम करने के लिए रियल आर्ट ये है कि फैक्ट्स को इस तरीके से प्रेजेंट की जाए कि डिफेंडेंट के पास डिफेंड करने के लिए ऑप्शंस लिमिटेड हो या ना के बराबर। टू ले अ ट्रैप साइकोलॉजिकल। फॉर एग्जाम्पल, जैसे क्रिकेट में सकलेन, हरभजन दूसरा तीसरा ये डालने से पहले वो प्लान करते होंगे, वैसे ही एक एडवोकेट को हर लाइंस नीड टू बी केयरफुली क्राफ्टेड एंड वीव्ड बिफोर पिचिंग। अगर डिफेंडेंट कुछ छुपाता है तो एक सस्पिशन क्रिएट करता है, और अगर नहीं छुपाता तो फिर अपने ही कॉन्ट्रडिक्शंस में फंसने की पॉसिबिलिटीज बढ़ा ले। नोटिस एक ऐसी लीगल बॉल बन सकती है जो ना लीव करने का ऑप्शन दे
और ना ही डिफेंड करने के चांसेस। वाइट वर्क्स पुअरली फ्रेम्ड नोटिस क्या करते, ओपोनेंट को फ्री स्पेस देते कि वो अपनी कहानी को ट्विस्ट कर सके, लेकिन एक स्ट्रैटेजिकली डिजाइन्ड नोटिस उसके सारे एस्केप रूट्स को क्लोज कर देते। डिफेंडेंट को फिर लगने लगता है कि कुछ भी बोलूंगा तो उसकी गलती एक्सपोज होगी या उसकी अपनी ही आर्गुमेंट वीक हो जाएगी। यही होता है लीगल कम्युनिकेशन स्ट्रैटेजी का इम्पैक्ट। गुड लॉयर्स एक टेम्पलेट बेस्ड नोटिस नहीं भेजते। उनके काम का ऑब्जेक्टिव है कम्युनिकेशन को के 360 डिग्री इम्पैक्ट को समझना, डीपली एनालाइज करना कि कहानी की एसेंस क्या है और कहाँ ऑपोजिशन वल्नरेबल है, और कैसे एक एयर टाइट स्ट्रैटेजी फ्रेम की जाए। एक स्किल्ड एडवोकेट हर शब्द को एक विपन की तरह डिजाइन एंड यूज इट। ड्राफ्टिंग का मतलब सिर्फ वर्ड्स और लाइंस नहीं है, ये एक ऐसी क्राफ्ट है जो लीगली साउंड, लॉजिकली स्ट्रॉन्ग और स्ट्रैटेजिकली अनप्लेबल हो सकती है। आप ऐसी नोटिस बना सकते हैं कि ऑपोनेंट या डिफेंडेंट दे फाइंड इट इम्पॉसिबल टू डिफेंड। अगर आप कभी फील करते हैं कि आपकी केस वीक लग रही है या आपकी कहानी ओवरशैडो हो रही है, तो ये समझना जरूरी है कि एक वेल क्राफ्टेड और स्ट्रेटेजिक कम्युनिकेशन ये आपका सबसे बड़ा हथियार या एडवांटेज हो सकता है। तो मैं स्पेशलाइज करता हूँ पावरफुल नैरेटिव और स्ट्रेटजीज में जो आपको एक लीगल एज देते हैं। लेट्स ट्रांसफॉर्म योर केस इनटू अ विनिंग नैरेटिव। स्टे ट्यून्ड फॉर मोर इनसाइट्स और टेक्निक्स जो आपके लीगल हडल्स को एक विनिंग बैटल बना सकते हैं।